एक आम का पेड़ सूखे मैदान में तेज धूप से झुलस रहा था और आसपास आग लगने का खतरा था। एक तोता पेड़ को बचाने के लिए रोज पानी लाता है और उसकी छाया में बैठकर रखवाली करता है। समय के साथ पेड़ फिर से हरा भरा हो जाता है और उस पर मीठे आम लगते हैं। तोता आम खाता है और उसी पेड़ पर अपना घोंसला बनाता है। उसके घोंसले में कई अंडे होते हैं। एक दिन पास की सड़क से भारी बस निकलती है और पेड़ से टकराकर उसे गिरा देती है। सब कुछ टूट जाता है, लेकिन अगले दिन उसी पेड़ से एक नया आम का पौधा उग आता है।